بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. काबिल एहतराम बुजुर्गों, अजीज दोस्तों और दीनी भाई, अल्लाह तबारक व ताला ने हमको जो दीन अता फरमाया है, दीन इस्लाम, उसकी ये खुसूसियत है कि उसकी इब्तिदा तालीम की अहमियत पर मुश्तमिल आयात के जरिए से होती है। अल्लाह तबारक व ताला ने जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सबसे पहली कुरान पाक की जो आयतें नाजिल फरमाई वो ये सूरह इक़रा बिस्म रब्बिकल लज़ी खलक की शुरू की 5 आयतें हैं। इसमें 2 मरतबा इक़रा यानी पढ़ने का और 3 मरतबा इल्म का लफ्ज आया। इससे इस्लाम में तालीम की अहमियत कितनी ज्यादा है इसका अंदाजा लगाया जा सकता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत पा सआदत मक्का मुकर्रमा में हुई और आपने बचपन से लेकर 40 साल तक की उम्र इस हाल में गुजारी कि मक्का वाले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक और अमीन यानी सच्चा और अमानतदार कहते थे। अपने झगड़ों का फैसला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास करवाते थे। अपनी अमानतें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रखवाते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा में सबसे ज्यादा शरीफ और सबसे ज्यादा अच्छे अखलाक वाले और सबसे ज्यादा लोगों में हमदर्दी करने वाले नौजवान की हैसियत से मशहूर हो गए। यहां तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा अबू तालिब की कारोबार में मदद भी की और हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा के माल को लेकर मुल्के शाम गए और बड़ी अमानतदारी और सच्चाई के साथ कारोबार करके बेहतरीन नफा ला करके हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा को दिया। हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यही अमानतदारी, सच्चाई, पाकीज़ा अखलाक को देख करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाह का पैगाम भेजा। हज़रत ख़दीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह चचा अबू तालिब ने करवा दिया। उसके बाद जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 40 साल के करीब पहुंची तो इब्तिदा में वही की इब्तिदा जिस तरह हुई
وہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سچے خواب آنے لگے. رات کو جو خواب میں دیکھتے بالکل صبح صادق کی روشنی کی طرح وہ واقعہ ظاہر ہو جاتا. جیسے صبح صادق کی روشنی فجر کے وقت میں پھیلنے والی روشنی نشانی ہوتی ہے, علامت ہوتی ہے اس بات کی کہ عن قریب سورج طلوع ہونے والا ہے. ایسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھائے جانے والے خواب یہ علامت تھی اور نشانی تھی کہ عن قریب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کریم کی شکل میں وحی نازل ہونے والی ہے. پھر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کان حبب الیہ الخلق, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تنہائی کو پسند کر دیا ہے. تنہائی میں بیٹھ کر کے غار حرا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کئی کئی دنوں تک عبادت میں لگے رہتے. حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا توشہ تیار کر کے دیتی, وہیں آپ کھانا تناول فرما لیتے. جب توشہ ختم ہو جاتا پھر سے گھر تشریف لاتے, پھر سے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا کھانا توشہ تیار کر کے دیتی, پھر سے غار حرا میں تشریف لے جاتی. اسی طرح کا معمول جاری تھا کہ ایک مرتبہ اچانک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت جبریل علیہ السلام آئے اور آ کر کے کہنے لگے اقرا, پڑھیے. پڑھنے کی تلقین. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا ما انا بقارئ, میں تو پڑھا لکھا نہیں ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے, دنیا میں کسی سے آپ نے لکھنا پڑھنا سیکھا نہیں تھا. دنیا والوں کے لیے امی ہونا, ان پڑھ ہونا, تعلیم سے عاری اور خالی ہونا یہ عیب کی بات ہے, مگر یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں کمال اور فضیلت ثابت ہوا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اگرچہ دنیا میں کسی سے لکھنا پڑھنا سیکھا نہیں, مگر اس کے باوجود تمام دنیا کے لوگوں کو جو علم نہیں دیا گیا وہ علم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو بتلایا. خود آپ فرماتے ہیں اوتیت علم الاولین والآخرین, اگلوں اور پچھلوں کا علم مجھے دیا گیا. جیسا کہ حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیا ہے یتیمے کے نا کردہ قرآن درست, کتب خانے چند ملت مشست. وہ یتیم کے جس نے قرآن کو درست نہیں کیا, قرآن میں کسی طرح کی تبدیل نہیں کی, کوئی زیر اور زبر کو نہیں بدلا, مگر بہت سارے مذہب کے کتب خانوں کو دھوڑا, ان سب کی کتابوں میں جو علم تھا اس سے زیادہ علم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا والوں کے سامنے پیش کر دیا. یہ آن صلی اللہ علیہ وسلم کا امی ہونے کے باوجود علم پیش کرنا کمال اور فضیلت اور خوبی کی بات تھی. آن صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں کسی سے لکھنا پڑھنا سیکھا نہیں, اس لیے کہ اگر دنیا میں کسی سے لکھنا پڑھنا سیکھ لیتے تو وہ آپ کا استاد ہو جاتا, اور استاد کا مرتبہ شاگرد سے بڑا ہوا ہوتا ہے, اور نبی سے بڑھ کر روئے زمین میں کسی کا مرتبہ نہیں ہوتا. اس وجہ سے انبیاء علیہ السلام کو اللہ تعالی خود براہ راست علم دیتے ہیں, کسی سے علم وہ حاصل نہیں کرتے. بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا میں تو پڑھا لکھا نہیں ہوں. حضرت جبریل علیہ السلام نے آپ کو اتنی زور سے دبوچا بھیچا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں
हत्ता बलगा मिन्नी अल जुहद, मेरी मशक्कत अपनी इंतहा को पहुंच गई। दूसरी मरतबा फिर कहा इक़रा, पढ़िए। आपने दूसरी मरतबा वही जवाब दिया, मा अना बिक़ारी, मैं तो पढ़ा लिखा नहीं हूं। तीसरी मरतबा फिर से इसी तरह से आपने भींचा, जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आपको भींचा और फिर यही कहा इक़रा بسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم। पढ़िए अपने परवरदिगार के नाम से जिसने पैदा किया। शुरू की पांच आयतें सूरह इकरा बिस्म रब्बिक الذي خلق की नाज़िल फरमाई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ लाए, हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा से फरमाया, ज़म्मिलूनी ज़म्मिलूनी, मुझे चादर उड़ा दो चादर उड़ा दो, बदन पर कपकपी जारी है, जिस्म कांप रहा है। हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा ने आपको चादर उड़ा दी और आपको कुछ इफाका महसूस हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारा वाकया अपनी अहलिया मुहतरमा को बतलाया। हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा ने उस वक्त में जो अल्फाज कहे हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक, हालांकि अभी आपको नबी नहीं बनाया गया, उससे पहले आपकी बीवी आपको ये कह रही है, कल्ला वल्लाही ला युख़्ज़ीक अल्लाहु अबदा, हरगिज अल्लाह ताला आपको रुस्वा दलील नहीं करेंगे। क्यों? आप क्या करते हैं? ऐसे कौन से आमाल हैं आपके? इन्नका लतसिलुर रहीम, आप तो रिश्तेदारी को जोड़ने वाले हैं। वतक्सिबुल मालूम, नादारों के लिए मोहताजों के लिए कमाने वाले हैं। वतुक़रिद्दैफ, मेहमानों की मेहमान नवाजी करने वाले हैं। وَتَحْمِلُ الْكَلْبَ, कमजोरों का बोझ उठाने वाले हैं। تُعِينُ عَلَى نَوَائِبِ الْحَقِّ, हालात और मुसीबतों के आने के वक्त में लोगों की मदद करने वाले। भला ऐसा आदमी रुस्वा और दलील हो सकता है? बहरहाल हजरत खदीजा रज़ी अल्लाहु अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वरका इब्न नौफल के पास, अपने चचा के पास, चचाजाद भाई के पास ले गई, जो तौरात के बड़े आलिम थे और इब्रानी जुबान से अरबी में तौरात का तर्जमा किया करते थे और सारा वाकया उनके सामने पेश किया। वरका इब्न नौफल कहने लगे, लइन सदकतनी या खदीजतु, ए खदीजा, अगर वाकई ये जो वाकया बतलाया सच्चा है, لقد جاء الناموس الاكبر الذي جاء بموسى عليه السلام, तो जरूर वो फरिश्ता आ गया जो मूसा अलैहि सलाम पर आता था। फिर कहने लगे, काश मैं उस वक्त जिंदा होता जब आपकी कौम आपको निकाल देगी, अपने वतन बदल कर देगी। हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ताज्जुब से, वाकई ऐसा होगा, मुझको निकाल देंगे वो? वरका इब्ने नौफल ने जवाब दिया कि हाँ, जो भी उस मिशन को लेकर खड़ा हुआ है, जो आप लेकर खड़े होंगे, उसके साथ यही मामला पेश है। बहरहाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मिशन को आगे बढ़ाया। वरका इब्ने नौफल का उससे पहले ही इंतकाल हो गया कि आप नबूवत का ऐलान करते। तो सबसे पहले ये पांच आयतें हैं, इसके जरिए से हमें तालीम की अहमियत का अंदाजा हो रहा है। इस्लाम में इल्म हासिल करना कितना अहम और जरूरी है। इब्न माजा शरीफ में हजरत अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल मुस्लिम,
जरूरत के बकदर इल्म का हासिल करना हर मुसलमान पर फर्ज है, जरूरी। जैसे नमाज फर्ज है, जैसे रोजे फर्ज है, जैसे जकात और हज फर्ज है, ऐसे ही इल्म हासिल करना भी फर्ज है। बल्कि इन तमाम अरकान को इंसान ठीक ठीक तौर पर उस वक्त तक अदा नहीं कर सकता जब तक के उनका इल्म हासिल न हो। इल्म हासिल करने वालों के क्या फजाइल बयान फरमाए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मन सलका तरीकन यल्तमिसु फीहि इल्मन, के जो इल्म दीन हासिल करने के लिए कोई रास्ता चलता है, कोई रास्ता इख्तियार करता है, सहलल्लाहु लहू बिही तरीकन इलल जन्नति, अल्लाह ताला जन्नत का रास्ता उसके लिए आसान कर देते हैं। وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَضَعُ أَجْنِحَتَهَا رِضًا لِطَالِبِ الْعِلْمِ, फरिश्ते रास्ते में अपने परों को बिछा देते हैं तालिब इल्म की खुशनुदी के लिए। وَتَسْتَغْفِرُ لَهُ كُلُّ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ حَتَّى الْحِيتَانِ فِي الْمَاءِ, आसमान और जमीन की हर मखलूक उसके लिए इस्तिग़फ़ार करती है, मग़फ़िरत की दुआ करती है, यहाँ तक के मछलियां पानी में उसके लिए मग़फ़िरत की दुआ करती है। जब ये सारे फ़ज़ाइल हम सुनते हैं, हमारा ज़हन फौरन मुंतक़िल हो जाता है मदरसे में पढ़ने वाले तालिबे इल्मों की जानिब कि वो इस फजीलत के मिस्ताक है, और वाकई वो भी इस फजीलत के मिस्ताक है कि इल्म दीन के हासिल करने के लिए अपना घर, अपने माँ बाप, अपने दोस्त अहबाब सब कुछ छोड़ देते हैं, मगर हम बड़ी उम्र में अपनी तमाम तर मशगूलियतों के साथ अगर इस फजीलत को हासिल करना चाहे तो क्या नहीं कर सकते? जरूर कर सकते हैं। हम में से हर एक इस बात का आज़्म कर ले, पुख्ता इरादा कर ले कि मुझको अपने दिन भर के 24 घंटों के औकात में से एक घंटा, आधा घंटा, जितना मुझे मिले तायीन के साथ फारिग करना है कि ये वक्त मेरा उसूल इल्म के लिए, दीन सीखने के लिए, मसाइल समझने के लिए, चाहे उसको कुरान पाक के सही करने में लगाएं कि हमारी बचपन से लेकर 55 साल की उम्र ऐसी गुजरी कि वही बचपन का याद किया हुआ है, मालूम नहीं उससे नमाज दुरुस्त हो रही है या नहीं, कहीं अल्लाह के यहाँ गिरफ्त और पकड़ तो नहीं हो जावे। हम अपना कुरान सही करने के लिए वक्त निकालें, मस्जिदों में कुरान पाक की तफासीर चल रही होती है, उसमें अपना वक्त फारिग करके शिरकत करें। बहुत सी मस्जिदों में अहादीस का दर्स होता है, वहाँ शिरकत करें, कहीं मसाइल की तालीम होती है वहाँ पहुँचे, और इन सब में शिरकत न कर सकते हो, खुद हम अपनी ताज से तालिब बन करके किसी आलिम से उसका फारिग वक्त ले करके आधा घंटा, एक घंटा महज और महज इसलिए फारिग करे कि मुझको इस वक्त में कुरान सीखना है, हदीस को सीखना है, समझना है, मेरे 24 घंटे में पेश आने वाले मसाइल को पूछना है, और उलमा की रहबरी में मुझको कदम आगे बढ़ाना है। अल्लाह तबारक व तआला ने जब से इंसानों की पैदाइश का सिलसिला शुरू फरमाया है, उसी वक्त से तालीम और तालुम का, सीखने सिखाने का और मदरसे का निज़ाम शुरू फरमा दिया। सबसे पहले उस्ताद खुद अल्लाह ताला है, और सबसे पहले तालिब इल्म हजरत आदम अलैहिस्सलाम। कुरान पाक में इरशाद खुदावंदी है, وعلم آدم الأسماء كلها, تعليم دي الله تعالى حضرت آدم علیہ السلام کو تمام نام, اس کے بعد اللہ تعالی نے
हजरत आदम अलैहिस्सलाम की ज़ुर्रियत को, उनकी औलाद को पैदा फरमाया, तो उनमें भी ये तालीम व तालीम का सिलसिला, ये सीखने सिखाने का रिवाज जारी रहे। लोग जाहिल न रहे, अनपढ़ न रहे, उसके लिए अल्लाह ताला ने अंबिया अलैहिस्सलावात व तस्लीमात का सिलसिला जारी किया। हर नबी मुअल्लिम होने की हैसियत से, उस्ताद होने की हैसियत से दुनिया में तशरीफ लाए, और हर नबी की कौम तालिब इल्म थे। यहां तक के आखिर में मेरे और आपके आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमाते हैं, इन्नमा बुइतु मुअल्लिमा, मुझे मुअल्लिम बना करके, मुझको उस्ताद बना करके दुनिया में भेजा गया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को सबसे ऊंची, सबसे आला और बाला तर तालीम और सबसे बड़ा मदरसा ये अस्हाबे सुफ्फा का रहा है। सुफ्फा क्या? सुफ्फा उस साहेबान और सायदार जगह को कहते हैं जहां वो दुआफाए मुस्लिमीन, फुकराए मुहाजिरीन, सहाबे किराम रदियल्लाहु अन्हुम थे, जो अपने औकात को अहादीथ कुदसिया, कलिमात नबुविया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनने की गर्ज से वहां सुफ्फा में पड़े रहते थे। लोग उनको असहाबे सुफ्फा के नाम से याद करते थे। ये उस बशीर और नबीर का, उस नबी फकीर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा मदरसा था, जिन्होंने अपनी रिबा और रहमत से, अपनी खुशी से फक्र फाका को, मुहताज की को, सल्तनत पर, हुकूमत पर, बादशाहत पर, दौलतों पर तरजीह दे रखी थी। और न ये कि अपने फक्र फाका पर सब्र करने वाले थे, बल्कि मालदारों और दौलतमंदों से ज्यादा शुक्रगुजार और खुश थे। बुखारी शरीफ में फुदाला इब्ने उबैद रदियल्लाहु अन्हु की एक रिवायत है, वो इन अस्हाबे सुफ्फा का हाल नकल करते हैं कि जब नमाज पढ़ते थे तो भूख की हालत में, फक्र फाका और मुहताजगी की हालत में उनका ये हाल था कि वो गिरने के करीब हो जाते थे, झुकते झुकते नमाज पढ़ते थे, कमर सीधी नहीं रख सकते थे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का गुजर जब उनके पास से होता तो इन अल्फाज के जरिए से उनको तसल्ली देते। बुखारी शरीफ की रिवायत के अल्फाज हैं, लो अन्न लकुम मा लकुम इंदल्लाह, अगर तुम्हें मालूम हो जावे, लो तअलमून मा लकुम इंदल्लाह, अगर तुम्हें मालूम हो जावे कि अल्लाह के यहाँ तुम्हारे लिए क्या क्या नेमतें तैयार कर रखी है, तुम्हारे इल्म हासिल करने की बुनियाद पर, तुम्हारे दीन सीखने के लिए अपने औकात को फारिग करने की बुनियाद पर, लौ तअलमून मा लकुम इंदल्लाह, अगर तुम्हें ये मालूम हो जावे कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए क्या नेमतें तैयार कर रखी है, ला अहबबतुम अन तज़दादू फाकतन व हाजतन, तो तुम ये पसंद करने लगो कि हमारा फक्र फाका, हमारी मोहताजगी और ज्यादा बढ़ जाए। इन मुहाजिरीन सहाबे किराम रदियल्लाहु अन्हुम ने किस उम्र में इल्म हासिल किया? इसलिए कयामत की निशानियों में से बड़ी निशानी ये है कि इल्म उठा लिया जाए। यकिल्लुल इल्म व यकफुरुल जहल, इल्म कम होगा, जहालत ज्यादा होगी। और इल्म कैसे उठा लिया जाएगा? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्नल्लाह ला यक़बलुल इल्म इंतज़ाअन यंतज़िउहु अनिल इबाद,
अल्लाह ताला इल्म को ऐसे अचानक नहीं उठा लेंगे कि बंदों से उचक लिया जाए। वलाकिन युबदुल इल्म बिकदरिल उलमा, इल्म इस तरह उठा लिया जाएगा कि उलमा को उठा लिया जाए। हत्ता इदा लम यबका आलिमन, जब कोई आलिम बाकी नहीं रहेगा, इत्तखदन नास रुसन जुहाला, लोग जाहिलों को सरदार बनाएंगे। फसुईलु, उनसे मसाइल पूछे जाएंगे। फअफ्तौ बिगैर इल्मिन, बगैर इल्म के वो फतवा देंगे। नतीजा ये होगा कि वल्लू फअवल्लू, खुद भी गुमराह होंगे, दूसरों को भी गुमराह करेंगे। ये लॉकडाउन और वबा के मौसम में हम दिन ब दिन देख रहे हैं कितने उलमाए किराम किराम को, जय्यदुल इस्तेदार उलमा को अल्लाह तबारक व तआला ने अपने पास बुला लिया। ये उलमा की वफात कसरत से हो रही है, हमें उस वक्त क्या करना चाहिए? चंद चीजों का एहतमाम जरूरी है ऐसे हालात में। सबसे पहले तो ये कि हम जो उलमा के वक्त हयात है उनका इकराम करें, उनका एहतराम करें, इज्जत करें, अदब से पेश आए, उनकी तौहीन और तबलील से, हर तरह की रुसवाई से अपने आप को बचाए कि कहीं उसकी वजह से हमारी आकिबत, हमारी आखिरत बर्बाद न हो। उनका इकराम करना, एहतराम करना पहला काम। दूसरा काम ये कि उनकी जानिब से दी जाने वाली हिदायात पर अमल करें। बाद मतवा ये होता है कि इंसान इकराम और एहतराम तो कर लेता है, सामने तो जी हजरत कर लेते हैं, मगर जब अमल की बात आती है तो मनमानी शुरू कर देते हैं। तो पहला काम उनका इकराम करना, एहतराम करना। दूसरा काम उनकी जानिब से दी जाने वाली हिदायात पर अमल करना। तीसरा काम खुद अपने अंदर हुसूल इल्म का वौक और शौक पैदा करें कि चाहे मेरा दुनिया का या दीन का कोई भी मसला हो, चाहे हमारे शादी किया हो, चाहे हमारे घरेलू हालात हो, हमारा कारोबार हो, हमारी मुलाजमत हो, या किसी भी तरह का किसी के साथ का लेन देन हो, कोई भी मामला चाहे दीनी हो दुनियावी हो, हम उलमा से रुजू करने वाले, उलमा से तहकीक करे, पूछे कि हमें इस हाल में क्या करना है, शरीयत क्या कहती है, अल्लाह का हुक्म क्या है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने क्या तरीका बताया है। अपने अंदर उसूल इल्म का शौक पैदा करना तीसरा। चौथा काम ये कि अपनी औलाद की दीनी तालीम और तरबियत की फिक्र करना। हमने अपनी औलाद को सब कुछ सिखाया, अगर दीन नहीं सिखाया, कुरान नहीं सिखाया, शरीयत मुतहरा के अहकाम नहीं सिखाए, कल कयामत के दिन ये हमारा गिरेबान पकड़े, और कयामत के दिन तो पकड़ेगी ही, दुनिया में भी हमें रुसवा और दलील होना पड़ेगा। यहाँ तक के ये हालात पेश आते हैं कि किसी का इंतकाल हो गया है और उसका, किसी के बाप का जनाजा, किसी के माँ का जनाजा सामने रखा हुआ है, माँ बाप ने सब कुछ सिखाया उस बच्चे को, नहीं सिखाया तो दीन नहीं सिखाया, इल्म नहीं सिखाया, जिसका नतीजा ये हुआ कि ये अपने हकीकी माँ बाप को पढ़ करके बख्श नहीं सकते, उनकी नमाज़े जनाजा नहीं पढ़ा सकते, उनके लिए मगफिरत की दुआ नहीं कर सकते कि दुआएं नमाज़े जनाजा की दुआ भी नहीं सकते, उसके लिए मगफिरत की दुआ तक नहीं कर सकते। तो ये अपनी औलाद की दीनी तालीम और तरबियत की फिक्र करना, अपनी औलाद में से किसी एक को आलिम जरूर बनाना। हाफिज तो हम बना लेते हैं, रिवाज है और बनाना चाहिए और बड़े फजाइल हैं, मगर उस पर इक्तफा न कर लिया जाए कि बस इतना काफी है, उसके साथ साथ उसे आलिम बनाया जाए, कुरान का इल्म, हदीस का इल्म उनको सिखाया जाए,
आज दुनिया के मदारिस का हम हाल देखें, खुद हमारे इलाके के मदारिस का हाल देखें। अल्लाह ताला ने बड़े बड़े इदारे हमारे शहर में दिए हैं और इदारे के मुंतजिमीन और जिम्मेदारान चाहते हैं कि मदरसा खोला जाए, मगर मदरसे में पढ़ने वाले सारे दूसरे सूबों के बाहर के लोग हैं, कोई यहाँ का है ही नहीं। और कवानीन ऐसे सख्त है, हालात मजबूर कर रहे हैं कि उनको बुला नहीं सकते यहाँ, जिसका नतीजा ये है कि वो दरसगाहें जो कल अल्लाह और कल रसूल की सदाओं से गूंज रही थी, हमारी थोड़ी सी बेतवज्जुही की बुनियाद पर आज वीरान पड़ी हुई है। इसके जिम्मेदार हम सब हैं, मैं और आप, हम सब इसके जिम्मेदार हैं। इसलिए अपनी औलाद को आलिम बनाना, उनकी दीनी तालीम और तरबियत की फिक्र करना। और पांचवा और आखिरी काम ये कि अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करें, अल्लाह तबारक व तआला हमें भी अपनी औलाद को भी नफा पहुंचाने वाला इल्म अता फरमाए, उलमा की कदर और कीमत अता फरमाए, उलमा का साया हम पर तादेर कायम फरमाए और उनकी जानिब से दी जाने वाली हिदायत पर हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह तआला रब्बिल आलमीन।